यह कोरेक्स DX 100 ml का सिरप है जो सूखी खांसी और सर्दी और गले में सुरसुराहट में दिया जाता है, जो अल्कोहल फ्री रहता है। इसके साथ कोडीन भी फ्री रहता है और जो 100 ml का आता है, इसका डोज 10 ml सुबह और 10 ml शाम दिया जाता है। इसका प्राइस 170 रुपये 84 पैसा है।